Namaste and good evening, friends. Welcome to this video of mine. I had launched, ये video actually मैंने अभी परसों post किया था. You know, the content that I am going to present in this video, I had posted it day before yesterday. But उसमें एक गलती हो गई थी. There was a small mistake. I don't know. I didn't share the proper screen. So, although it was on the subluxation theory. But then one of my viewers and my prospective students, he pointed out to me कि वो अपने proper screen तो खोला ही नहीं था. तो इसलिए I'm sorry. A number of you would have seen that video and must be wondering क्या हो गया. It was a mistake on my part कि वो proper screen हमने आपके साथ share नहीं किया था. उसके जगह में ये आज video I'm going to post this video today. As you know, I have already announced that I'm going to start a new batch from the 1st of November और उसका एक demo video मैंने करीब 4-5 दिन पहले एक हमने लॉन्च किया था जिसमें कि along with my syllabus, my course contents, I had also presented a demo video on what KP is. KP क्या है? It was an introductory video. तो अगर आपने उस video को नहीं देखा है तो before watching this video you must see that video also. So that you get an insight into KP. Of course, आपको अगर basic थोड़ी knowledge होगी KP की तभी आप उसको भी follow कर पाएंगे. But anyway, if you have not watched that, तो उसका मैं first demo video का मैं link डाल दूंगा नीचे description में. So you can see the demo number one. And then after that, if you see this video today, you'll be able to get a better grasp of what KP is and what and how I'm trying to explain. तो उस दिन जो हमने this is again a follow up to my earlier video. और just before starting my sharing that screen for the demo video, मैं एक screen आपके सामने खोल देता हूँ. I will not discuss the syllabus and the course contents again. वो आप पढ़ लीजिएगा. I'll just share that screen where my syllabus and other details are, my telephone numbers etc. there. उसको आप देख सकते हैं and you can get in touch with me. I'll just leave it there. You can watch it, you can read it, you can take a photo of it. I'll just leave it there for a few minutes, 1 or 2 minutes, and then I'll switch on. मैं फिर चलूँगा demo video के तरफ जिसमें I will explain today. What the golden rules of KP are and what the sublot is. Sublot ke baare aapne bahut suna hoga. But uske liye, of course, the precondition for you is that you should have watched my video, the one before this. Uska link main niche dal dunga. To ye dekhiye, ye mere apne syllabus or course contents ki screen khol de raha hu. I will not again explain it because I've already done it in the first video. So just I'll just open it for 1 or 2 minutes. And देखिए ये हमारे course contents हैं. These are my course contents, and on the left side, details of fees etc. Everything is given. And here ये यहाँ पे ये क्या मैं पढ़ाऊँगा अपने course में वो दिया हुआ है. And I have already explained in detail in the first video, so I'm not doing it again. You can read this. I am leaving it. मैं एक दो मिनट के लिए इसको छोड़ रहा हूँ. और you can click a photo of this on your mobile and read it later on. Or you can get in touch with me. My telephone numbers are given below. ये नीचे दिए हुए हमारे telephone numbers. आप मुझसे directly contact कर सकते हैं. And if you've been watching my videos, earlier videos, I think there are more than 300-400 videos already हमारे KP और वेदिक दोनों के ऊपर मेरे YouTube चैनल में हैं. तो if you have been watching my videos and especially my online class videos, you would be knowing how I teach. तो I'm not going to read this out. You can read it for yourself. If you have any queries, you can get in touch with me. तो now I am coming to the जो video demo video मैं आज present करने वाला हूँ आपके सामने. As to all about sublot. This is going to be the title of the video. So, क्या है sublot?
उसको चलिए हम आपके साथ स्क्रीन शेयर करेंगे एंड देन आई विल एक्सप्लेन टू यू व्हाट एग्जैक्टली आई एम ट्राइंग टू टीच यू. ओके एंड हियर वी गो. दिस इज नाउ सी लुक नाउ दिस इज ये देखिए मैं जस्ट चेंज माय कर्सर सो दैट यू कैन फॉलो. ये इसमें भी लेफ्ट साइड में मैंने डिटेल्स थोड़े बहुत दिए हुए हैं. आई हैव गिवन केपी बैच फ्रॉम 1/11/2021. देयर विल बी 27 क्लासेस. इट मे बिकम 28-29. इट टेक्स अबाउट 2.5 months. एंड माय कांटेक्ट नंबर्स आर हियर. ओके एंड द फीस इज 15,000 रुपीज. रिगार्डिंग द ऑल दैट यू कैन गेट इन टच विद मी डायरेक्टली. तो नाउ विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम लास्ट वीडियो अगर आपने हमारा नहीं देखा है तो इन शॉर्ट में बता देता हूं. उसमें सिर्फ हमने एक इंट्रोडक्शन दिया था कि केपी क्या है. ओके व्हाट इज केपी एंड हाउ कृष्णमूर्ति जी अराइव्ड एट हिज केपी थ्योरी. इन शॉर्ट में बता दूंगा. देखिए हाउ एंड केपी यू नो टू अंडरस्टैंड केपी वी हैव टू नेसेसरली कंपेयर इट विथ वेदिक. हमें उसका वेदिक के साथ कंपेरिजन करना ही पड़ता है टू अंडरस्टैंड वो वेदिक से क्या उसमें डिफरेंस है और व्हाई द नीड फॉर केपी वाज फेल्ट एंड वेयर वेदिक यू नो वाज लैकिंग इन व्हेन इट केम टू प्रेडिक्शंस. तो कृष्णमूर्ति जी ने क्या देखा. ये देखिए एक हाइपोथेटिकल चार्ट है आपके सामने. कृष्णमूर्ति जी ने क्या देखा. कृष्णमूर्ति जी ने देखा सपोज मैंने फर्स्ट वीडियो को आप जरूर देखिएगा. उसमें एग्जाम्पल जो है ना उसमें एग्जाम्पल के तौर पे हमने समझाया था. जैसे राहु आप देखिए राहु हियर इज राहु इन दिस इट इज इन द एथ हाउस. तो एथ हाउस आप लोगों को मालूम है कि एथ हाउस इज नॉट अ गुड हाउस. इट इज सपोज टू बी अ मैलिफिक हाउस इन वैदिक एस्ट्रोलॉजी एज वेल एज इन केपी. सो एज पर द प्रिंसिपल्स एंड रूल्स ऑफ वैदिक एस्ट्रोलॉजी राहु शुड हैव बीन बैड फॉर दिस नेटिव. कोई ड्यूरिंग इट्स दशांतर दशा पीरियड या अपने दशांतर दशा में राहु को खराब रिजल्ट देना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ. इंस्टेड क्या हुआ कि राहु की जब दशांतर दशा आई. ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ. इट्स अ हाइपोथेटिकल इमेजिनरी चार्ट है. तो इंस्टेड ऑफ यू नो एट हाउस से जो जो चीजें होती हैं जैसे अड़चने आती हैं ऑब्स्ट्रक्शंस आ देयर एक्सीडेंट्स हो सकते हैं सीरियस डिजीज हो सकती है वो सब नहीं हुआ. क्या हुआ इंस्टेड ये नेटिव हैड अ वेरी गुड टाइम एंड राहु अंतरदशा एंड महादशा वर रनिंग. तो कृष्णमूर्ति जी थॉट ये कैसे हो रहा है. तो उन्होंने बड़ा रिसर्च किया. तो उन्होंने फिर ही केम टू द कंक्लूजन कि राहु एज यू नो विथ ऑल द प्लैनेट्स ये जब जोडियक में बैठते हैं तो जिस घर में बैठे हैं जिस भाव में बैठे हैं उस भाव के अंदर वो किसी नक्षत्र में बैठे होंगे और उस नक्षत्र का एक स्वामी होगा. यू नो दे वुड बी सिटिंग एंड एवरी प्लैनेट इज सिटिंग इन अ नक्षत्र एंड एवरी नक्षत्र हैज अ लॉर्ड. वो तो एडवांस केपी की चीज है. वो हम आप जब मेरा कोर्स ज्वाइन करेंगे तब मैं उसको समझाऊंगा. बट जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग राहु पर लेट अस कॉन्सेंट्रेट ऑन राहु. राहु इज सिटिंग इन ए नक्षत्र. ओके अब राहु किसके नक्षत्र में बैठा हुआ है. ये इस टेबल से भी आप देख सकते हैं स्टार लॉर्ड जो एसटीएल को नक्षत्र कहते हैं. तो राहु इज सिटिंग इन द नक्षत्र ऑफ मार्स. ओके और तो राहु के कृष्णमूर्ति जी ने देखा कि राहु या कोई भी प्लैनेट वहां का रिजल्ट दे रहा है जहां इसका नक्षत्र स्वामी बैठा हुआ है. तो उन्होंने देखा कि राहु का नक्षत्र स्वामी कहाँ बैठा हुआ है. 10th हाउस में बैठा हुआ है. तो राहु ने अपने दशा अंतरदशा में 10th हाउस का रिजल्ट दिया. एर्थ का नहीं दिया. एक्सीडेंट नहीं हुए ऑब्स्ट्रक्शंस नहीं आए बीमार सीरियस बीमारी भी नहीं हुई बल्कि नेटिव को राहु के दशा अंतरदशा में नौकरी लग गई. देन ही स्टार्टेड वंडरिंग. देन ही सॉ कि कोई भी नक्षत्र कोई भी प्लैनेट जो है सबसे पहले वो जहां बैठा है या वो जिसका मालिक है जिसका लॉर्ड है उसका रिजल्ट नहीं देता है.
सबसे पहले वो रिजल्ट अपने नक्षत्र लॉर्ड का देता है जहां उसका नक्षत्र लॉर्ड बैठा हुआ है। देखिए इस ये केपी के हाउस वाइज सिग्निफिकेटेड टेबल्स बोलते हैं, तो इसमें आप देखेंगे ये कॉलम बी को देखिए, ऑक्यूपेंट्स हैं, ये घर लिखे हुए, 1 से 12 घर होते हैं आपको सबको पता है, तो सभी घर के जो ऑक्यूपेंट्स हैं वो यहाँ पहले लिखे हुए हैं। जैसे आप देखिए सैटर्न इज द ऑक्यूपेंट ऑफ फर्स्ट हाउस, तो ये फर्स्ट हाउस के सामने सैटर्न लिखा है। जुपिटर और केतु सेकंड हाउस में बैठे हैं, देखिए यहाँ जुपिटर केतु सेकंड हाउस में लिखा हुआ है। तो और इनके इनके नक्षत्र में, इनके नक्षत्र में कौन सा प्लैनेट है, जैसे अभी हमने बात किया राहु, राहु राहु का नक्षत्र स्वामी कौन है, राहु का नक्षत्र स्वामी मार्स है। ये टेबल को देखिए, मंगल है जो कि किस घर में बैठा हुआ है, इसके सामने क्या लिखा है, 10th। तो राहु सबसे पहले इट विल गिव द रिजल्ट ऑफ इट्स नक्षत्र स्वामी स्वामी पोजिशनिंग इन विच एवर हाउस। सो राहु नक्षत्र स्वामी मार्स इज सिटिंग इन द 10th हाउस, राहु सबसे पहले 10th हाउस का रिजल्ट देगा। ये हमने पिछले वीडियो में आपको काफी विस्तार में समझाया था, एंड देयर आई हैड फिनिश्ड माय वीडियो। अभी आज का वीडियो क्या है, आज का वीडियो है सबलॉट थ्योरी पे, ठीक है। राहु नौकरी तो दे देगा, ठीक है, नौकरी दे देगा, लेकिन वो नौकरी कैसी होगी, नौकरी कैसी होगी, अच्छी होगी, यू नो मीडियोकर नौकरी होगी, हाई यील्डिंग नौकरी होगी, वो कैसे देखेंगे, वो हम देखेंगे राहु के सब लॉर्ड से। हर एक प्लैनेट देखिए, वो बाद में हम समझेंगे सब लॉर्ड कहाँ होता है, कितने सब लॉर्ड होते हैं, क्या होते हैं, उसको समझने की कोशिश की है। समझाने के लिए सबसे आसान जो है, इसमें मैं एक आपके सामने और एग्जांपल ले रहा हूं, मून को देखिए, देखिए मून कहाँ बैठा हुआ है, मून बैठा हुआ है 7th हाउस में, ठीक है। देखिए यहाँ 7th हाउस, अब स्टेबल में आते हैं, 7th हाउस का ऑक्यूपेंट मून है, मून के नक्षत्र में कोई नहीं है, इसीलिए ये ए कॉलम ब्लैंक है। तो मून 7th हाउस का रिजल्ट देगा, क्योंकि इसके नक्षत्र में कोई नहीं है, तो इसीलिए 7th हाउस खुद ही ये 7th हाउस का रिजल्ट देगा। तो 7th हाउस का रिजल्ट क्या क्या हो सकता है, प्राइमरीली 7th हाउस हम किस चीज के लिए देखते हैं, एक नेटिव के लाइफ में वी सी द 7th हाउस मेनली फॉर अमंगस्ट अदर थिंग्स मैरिज। मैरिज में द 7th हाउस का जो कारक है या सिग्निफिकेटर है, इंग्लिश में जिसको बोलते हैं, ही विल बी यू नो लार्जली रिस्पॉन्सिबल फॉर गिविंग मैरिज। तो चंद्रमा अपने दशा अंतर दशा प्रत्यंतर दशा में शादी दे सकता है अलॉन्ग विद अदर कॉम्बिनेशंस, ठीक है, दैट वी विल गेट इनटू। वो केपी की हाउस ग्रुपिंग, अकेले कोई हाउस कोई रिजल्ट नहीं देता है, ठीक है, यू मे बी वंडरिंग, बट वो डोंट लेट अस नॉट थिंक अहेड, वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट केपी। मून इज गोइंग टू प्ले अ रोल, अपने दशा या अंतर दशा में शादी देगा अलॉन्ग विद अदर सिग्निफिकेटर्स ऑफ मैरिज, जैसे 2, 7, 11 के सिग्निफिकेटर्स जो होते हैं वो मैरिज देते हैं केपी में। चलिए हमने आपको समझा दिया, तो सेकंड हाउस के भी जो सिग्निफिकेटर्स हैं, सन वीनस, ठीक है, सन वीनस और 7th का है मून, और 11th का भी मून है, मरकरी है, तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन जब आएगी दशांतर दशा प्रत्यंतर, तो इस नेटिव की शादी होगी, ठीक है। मान लीजिए सन की अंतर महादशा में, चंद्रमा की अंतर दशा में, मरकरी की प्रत्यंतर दशा में शादी हो जाएगी। दिस इज वेरी सिंपल, यहां तक बहुत सिंपल है। एक तो हमने समझा कोई ग्रह कैसे देगा रिजल्ट, वो हमने देख लिया। अब चंद्रमा को देख लीजिए, चंद्रमा के नक्षत्र में कोई नहीं है, तो नक्षत्र में कोई नहीं तो अकेला है वो 7th हाउस का रिजल्ट सबसे स्ट्रांगली देने वाला, और 11th हाउस में बैठा है, तो 11th हाउस, चंद्रमा किसके नक्षत्र में बैठा है, देखिए चंद्रमा किसके नक्षत्र में बैठा हुआ है, यहाँ पर सॉरी, चंद्रमा नक्षत्र में बैठा है वीनस के, तो देखिए ये वीनस यहाँ लिखा हुआ है, तो वीनस किस भाव में बैठा है, 11th में, तो चंद्रमा 11th का भी रिजल्ट देगा। तो चंद्रमा मून इज गोइंग टू गिव अस द रिजल्ट ऑफ द 7th हाउस एंड द 11th हाउस विच आर द मैरिज गिविंग हाउसेस। तो चंद्रमा शादी दे देगा, दैट इवेंट इज बाउंड टू हैपन। मून इज गोइंग टू प्ले अ रोल इन द नेटिव्स
life it is going to give marriage. That thing is destined. Usko koi rok nahi sakta hai. This ye KP ka prediction ka ek, this is one of the golden rules. Golden rules hum aage padhenge. Aaj jis cheez pe hum emphasize kar rahe hain ki shaadi to sabki hoti hai, jiski honi hoti hai wo shaadi to hoti hai. Ab wo shaadi kaisi hogi? Will it be a good marriage? Will it be a successful marriage? Will it be a disturbed marriage? अड़चने आएंगी, problems आएंगी. तो quality of the event, marriage is an event. इनके life में marriage एक event है. तो वो marriage कैसी होगी? शादी तो हो गई. अब देखिए इसको थोड़ा सा हम highlight करेंगे यहाँ. We are talking about moon. Okay. ये हम moon को यहाँ पर थोड़ा सा underline कर देंगे. Moon देखिए यहाँ भी moon है, ये moon है. तो 7th और 11th का result moon देगा शादी. ठीक है, it is done. Understood कि moon जो है, चलिए हम इसको लिख लेते हैं यहां. विल गिव मैरिज. ओके, दिस इज अ गिवन. ये डन है, मून मैरिज देगा, ये हमने देख लिया. हमें देखना क्या है? हमने आपको बताया कि शादी तो ज्यादातर लोगों के लाइफ में होती है. सो मैरिज मैरिज इज एन इवेंट प्रॉमिस्ड बाय which is a significator of the seventh and 11th houses. Okay. ये होपफुली आप लोग समझ गए. अभी आज का जो लेसन है, डेमो वीडियो, वो मेन है क्वालिटी ऑफ द इवेंट, विच मींस हाउ विल द क्वालिटी of the event B question mark. Will it be a successful marriage? क्वालिटी ऑफ मैरिज इवेंट, क्वालिटी ऑफ मैरिज का मतलब क्या हुआ? शादी अच्छी होगी कि नहीं, वो हम कहां से देखेंगे? उसका अल्टीमेट क्वालिफायर जो है, दैट विल बी जो सिग्निफिकेटर फॉर मैरिज है, मेन सिग्निफिकेटर फॉर मैरिज है मून, उसका सब लॉर्ड कौन है. अब सब लॉर्ड क्या होता है, सब लॉर्ड हम कैसे केपी में समझते हैं डिग्री वाइज, वो हम बाद में समझाएंगे आपको. Just understand that any planet is placed in a Rashi, and in that Rashi, it is placed in a Nakshatra, and again in that Rashi, after the Nakshatra, it is placed in a sub. Jiska koi ek sub is a space. Moon dekhiye, moon ek particular degree pe hoga, jo ki us space hai, us degree mein ek sub. Sub hoga. Sub is a space. In this Aries zodiac sign, moon is in a
पर्टिकुलर डिग्री, वो डिग्री हमने मिटा दिया है बिकॉज फॉर पॉसिटी ऑफ स्पेस कम था इसलिए हटा दिया है. मून विल बी सिटिंग इन अ राशि एंड इन दैट राशि इन अ नक्षत्र एंड इन दैट नक्षत्र इन अ सब जिसका कि एक सब लॉर्ड होगा. वो कृष्णमूर्ति जी ने पूरे जोडिया को 249 सब्स में डिवाइड किया था जिस सबके एक लॉर्ड होते हैं. तो यहाँ मून का सब लॉर्ड हमको देखना होगा कौन है. मून का सब लॉर्ड केतु है. तो केतु की क्वालिटी ऑफ सिग्निफिकेशन क्या है दैट विल डिफाइन कि मैरिज कैसी होगी. इफ केतु एज द सब लॉर्ड ऑफ मून अगर वो अच्छे पॉजिटिव हाउसेस को सिग्निफाई करता है देन वी कैन से that the marriage will be a good marriage, a successful, a happy marriage. If it signifies negative houses to marriage or overall negative houses, then the marriage may not be a very happy marriage. तो moon का sub lord यहाँ कौन है? केतु है. अब again हम इस significate tables पे आके देखेंगे, look for केतु. केतु क्या signify कर रहा है? आप देखिए A column में केतु ढूंढिए, देखिए it is signifying the 12th house. Now, 12th house is not a very good house for marriage, okay? It plays a part in marriage, lekin it is not impediments, bahut sari, matlab separation bhi ho sakta hai. Unhappy marriage ka ek karak hai, ki 12th house. Oh, Ketu is signifying the 12th house. To ek to hum is nishkarsh pe pahunch sakte hain ki shaadi mein bahut sare disturbances ho sakte hain. केतु के और भी सिग्निफिकेशंस होंगे, वो हम फर्दर जब पढ़ेंगे तब हम देखेंगे केतु के और क्या सिग्निफिकेशंस हैं, सब लॉर्ड और भी सिग्नि. लेकिन खाली सिर्फ समझाने के लिए केतु इज सिग्निफाइंग द 12th हाउस वेरी स्ट्रांगली. तो इनके शादी में वो अड़चने आएंगी, सेपरेशन, मतलब मियां बीबी हस्बैंड वाइफ अलग अलग रह सकते हैं, 12th हाउस सेपरेशन दिखा सकता है. दे मे बी बहुत वेरियस टाइप्स ऑफ डिस्टर्बेंसेस कुड बी देयर. राहु एंड केतु के और भी सिग्निफिकेशंस होते हैं बट ये खाली अंडरस्टैंडिंग के पर्पस के लिए है कि किसी भी हाउस किसी भी प्लैनेट के सिग्निफिकेशंस तो हम देखते हैं स्टेलर लेवल पे वो इवेंट देगा, लेकिन कैसा इवेंट वो देगा, क्वालिटी ऑफ इवेंट क्या होगा, उसका सब लॉर्ड जो है सिग्निफाई करेगा. Now let us take, चलिए अब हम आ जाते हैं एक और एग्जाम्पल से समझते हैं. देखिए राहु हमने बताया, I'll change the color. राहु हमने बताया आपको, यहाँ पर एक और एग्जाम्पल से हम समझेंगे. राहु देखिए, राहु हमने यहाँ पर बताया आपको कि राहु 10th हाउस को सिग्निफाई कर रहा है. 10th हाउस, राहु ने नौकरी दिलवा दी. नौकरी कैसी रहेगी? राहु का सब लॉर्ड कौन है? ये देखिए इस टेबल से राहु का सब लॉर्ड जुपिटर है. जुपिटर क्या सिग्निफाई कर रहा है? जुपिटर सिग्निफाई कर रहा है, देखिए इस टेबल में देखिए 6th हाउस को. तो 6th हाउस नौकरी का घर है. जुपिटर 6th हाउस को सिग्निफाई कर रहा है, नौकरी का घर. दैट मींस नौकरी ठीक ठाक से इनको मिल जाएगी, राहु के पीरियड में जरूर मिल जाएगी. जुपिटर 3rd हाउस को भी सिग्निफाई कर रहा है. 3rd हाउस इज एन इंप्रूविंग हाउस, तो नौकरी ठीक रहेगी. 5th हाउस को भी सिग्निफाई कर रहा है, तो 5th हाउस नौकरी को थोड़ा सा काटता है, नौकरी को थोड़ा सा काटता है, ठीक है. बट ओवरऑल हम कह सकते हैं राहु नौकरी दिलवाएगा और नौकरी ठीक ठाक चलेगी. 5th हाउस काटता है और चेंज भी कराता है नौकरी को. तो जुपिटर 5th हाउस 6th हाउस का भी सिग्निफिकेटर है. नौकरी 6th हाउस से देखते हैं और 10th हाउस से देखते हैं और चेंज इन नौकरी 5th हाउस से देखते हैं. तो हम देखेंगे कि नौकरी राहु दिलवाएगा जुपिटर के सपोर्ट से, क्योंकि जुपिटर उसका सब लॉर्ड है. अच्छी नौकरी होगी, चेंज हो सकता है नौकरी में. 3rd हाउस है, 3rd हाउस मतलब 4th हाउस को काटता है, यानी कि वो अपने घर से कहीं अलग नौकरी कर सकते हैं, घर से दूर होकर के नौकरी कर सकते हैं. तो दिस इज हाउ वी सी दिस सब लॉर्ड थ्योरी. आई होप क्लियर हो गया होगा आपको. ये हमारा ये आज का डेमो नंबर 2 है. और there is still a lot to the sublord theory which I cannot explain to you just in one demo video. तो next फिर हम जो demo video number 3 मेरा आएगा उसमें सबसे important concept हम discuss करेंगे the role of the, ये तो आज हमने planetary sublord के role को पढ़ा.
In our next video, which may be tomorrow, which may be day after tomorrow, we will study the role of the Gospel Sublord. Gospel Sublord का रोल हम स्टडी करेंगे, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है. शादी होगी कि नहीं होगी, नौकरी होगी कि नहीं होगी, ये तो दिस इज ऑल वेरी फाइन. हम कह रहे हैं राहु अपने दशांतर दशा में नौकरी दे देगा, चंद्रमा अपने दशांतर दशा में शादी करवा देगा. यू नो मून विल गिव मैरिज ड्यूरिंग इट्स दशा, राहु विल गिव मैरिज ड्यूरिंग इट्स दशा. दशा मीन्स मेन दशा पीरियड और दी अंतर दशा पीरियड और इवन दी प्रत्यंतर. बट दी मूट क्वेश्चन इज दिस, वी कैन वी विल ओनली सी आफ्टर वी एस्टैब्लिश कि इनकी शादी होगी कि नहीं होगी और इनको नौकरी लगेगी कि नहीं लगेगी. इसके लिए प्लैनेटरी कस्पल सबलॉर्ड जो होते हैं, देखिए एवरी कस्प दैट मीन्स एवरी हाउस ऑल्सो हैज इट इज अ राशि एंड इन दैट इट देर इज अ नक्षत्र लॉर्ड ऑफ दैट हाउस. ओके एंड देर इज अ सबलॉर्ड ऑफ दैट हाउस. दैट सबलॉर्ड ऑफ द कस्प, सबलॉर्ड ऑफ द सबलॉर्ड, दैट फाइनली डिसाइड्स कि इवेंट इनके लाइफ में वो लिखे. ये गेटवे है सेवेंथ हाउस का. सबलॉर्ड अगर मैरिज नेगेटिंग हाउसेस कुछ दिखाएगा तो मैरिज नहीं होगी. टेंथ कस्प सबलॉर्ड अगर नौकरी के नेगेटिंग हाउस को सिग्निफाई करेगा तो नौकरी नहीं लगेगी. नेक्स्ट वीडियो में हम वही पढ़ेंगे. दिस इज वन स्टेप जो कि बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स केपी में नहीं पढ़ाते हैं, वो मिस कर जाते हैं, जिसके चलते कई बार हमारे प्रेडिक्शन सारे, हम तो मैरिज प्रेडिक्ट किए जा रहे हैं शादी अब हो जाएगी, अच्छा चलो इस दशांतर दशा में नहीं हुआ तो नेक्स्ट में हो जाएगी, पता चला नेक्स्ट में भी नहीं हो रही है क्योंकि शादी लिखी ही नहीं थी और उसको हमने देखा नहीं. उसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में. वी विल सी दैट इन द नेक्स्ट वीडियो. Thank you very much for watching and please get back to me with your comments, your feedback and do join my classes. Thanks and good night. Bye. Thank you very much for watching.